दोस्तों, सेहत आप तक चैनल में आपका स्वागत है। आज आयुष का क्वाथ पाउडर इम्यूनिटी बूस्टर जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, कंप्लीट कंप्रेहेंसिव फार्मूला इनरिच विथ स्पेसिफिकली वैलिडेटेड एंड हर्बल एंड बॉटनिकल हर्ब्स which contribute to enhancement and maintenance of immunity, restore your quality of life। मतलब आप जो है इसको आप देख रहे होंगे, ये फाइट इन्फेक्शन, एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल, मतलब जो कि अभी आप देख रहे होंगे कि कफ और कोल्ड जो हो रहा है, सर्दी, नज़ला, जुकाम, उसके लिए जो है काफ़ी ये कारगर है। दोस्तों, ये कैसे इम्यूनिटी बूस्टर में कैसे काम करता है ये हम आपको बताते हैं कि एक्सपर्ट जो है ये आयुष का जो ये है हाईएस्ट क्वालिटी हर्ब्स आप देख रहे होंगे। ये तुलसी जो है ओसिमम, और ये इम्प्रूव इम्यूनिटी फाइट अगेंस्ट वायरस एंड बैक्टीरिया। और सुंठी का आप जानते होंगे, ये गला जो खराब होता है, खराश होता है, उसके लिए रिलीव कफ, श्योर थ्रोट या कॉमन कोल्ड, बूस्टिंग ये इम्यूनिटी। और आप जानते होंगे ये दालचीनी जो है सब्जी में, गोश्त वोश्त में डाला जाता है। दालचीनी जो है, क्या इसका फ़ायदा क्या होता है कि रिच इसेंशियल ऑयल और पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट एंड एक्टिविटी प्रिवेंट एंड रेडिकल डैमेज इन बॉडी में कोई भी जो है एंटीबैक्टीरियल जो है इफेक्ट होता है, उसको जो डैमेज होता है उसको जो है डैमेज कंट्रोल ये करता है दालचीनी। तो दालचीनी जो है सर्दी के मौसम में ज़्यादा खाना चाहिए। और आप देख रहे होंगे कृष्णा मरीच यानी पिपरमिंट यानी काली मिर्च, having health promoting benefit, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी माइक्रोबैक्टीरियल और गैस्ट्रो प्रोटेक्टिव एक्टिविटीज़ के लिए जो है ये फ़ायदा करता है। जो कि आप ब्लैक पेपर जो कहते हैं, दालचीनी है, इसमें सुंठी है, तुलसी है, और इसके साथ साथ जो है इसमें ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं कि कफ एंड कोल्ड में जो है काफ़ी फ़ायदा करता है। दोस्तों, इसको कैसे बनाएंगे आप देख रहे होंगे कि कैसे इसको बनाएंगे, कंपोजिशन इसको जो है कैसे इसको तैयार करेंगे। इसको थोड़ा सा पानी को लेंगे और पानी को जो है बॉयल होने देंगे। जब बॉयल पर ये पानी जब बॉइलिंग पे आ जाए तो इसको जो है ये पैकेट को काट के डाल देंगे इसमें, और इसको कम से कम 15 से 20 मिनट जो है इसको उबलने देंगे। और जब ये काफ़ी उबल जाएगा तो आपको जितना पीने की मात्रा जैसे आप पी सकते हैं, मतलब जैसे चाय पीते हैं वैसे ही आपको इसको पीना है, सुबह और शाम 2 टाइम। और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये सबसे बड़ी बात है इसमें कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और ये एमिल का कंपनी का है। और ये जो है आप ये देख रहे होंगे कैसे जो है इसको बॉयल करके, और डेली 2 बार या 3 बार ले सकते हैं आप, आपकी आवश्यकता के अनुसार जो है कैसे कैसे जो है इसको देख रहे हैं आप। ये बॉयल 3 ग्राम 1 सैचे अलॉन्ग विथ योर रेगुलर टी एड मिल्क। अगर जो आप चाहें तो इसमें दूध भी मिक्स कर सकते हैं, मिला सकते हैं, लेकिन बगैर दूध का पिए तो और अच्छी बात है। और वैसे जो है ये बहुत ही अच्छा रहेगा। और इसमें जो है अगर जो अलग से जो है स्वालिन इसमें मिक्स कर लें तो इसमें
और भी रामबाण हो जाएगा, और ये जो है कफ और कोल्ड के लिए जो है काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। ये जानकारी के बारे में आपको ये एमील जो आप देख रहे हैं डब्बे पे, और इसके बारे में एमील क्वाथ पाउडर के बारे में जान करके आपको कैसा लगा? सेहत आप तक चैनल को